सच में दोस्तों, एक कुत्ते जैसी जिंदगी इस दुनिया में किसी की भी ना हो। दरअसल दोस्तों, यह कुत्ता जहाँ भी जाता लोग इसे मारते पीटते थे, लेकिन जब आज यह एक बस में चढ़ा तो इसे एक भला इंसान मिलता है और वह भला इंसान इसे अपने साथ घर ले जाता है और सबसे पहले इसके सारे जख्मों को साफ करता और अच्छे तरीके से उसके शरीर के सारे गंदगियों को भी साफ करता। लेकिन दोस्तों, अब आगे इस बुजुर्ग इंसान ने इस कुत्ते को कुछ ऐसा बना दिया जिसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएगी। पर वह देखने से पहले तुम उन लड़कियों के लिए तो बहुत लाइक करते हो जिन्हें तुम जानते भी नहीं। आज तुम्हारे घर 3 घंटे के अंदर कुछ न कुछ खुशखबरी आने वाला है। बस तुम इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जाते जाते कमेंट में एक बार मेरा नाम लिख दे। कुत्ता पहले से कितना बदल गया।